नमस्कार दोस्तों, आ गया है जेब्रॉनिक्स का नया स्पीकर 40 वॉट में है। ये आपके RGB लाइट के साथ है, वायर्ड माइक है, इसमें USB ऑक्स और SD कार्ड सपोर्ट करेगा। ये फोन स्टैंड भी है, देख सकते हैं आप। इस तरह से आपका फोन भी स्टैंड हो जाएगा। इसमें चला के दिखाते हैं आपको फोन की साउंड के लिए। बहुत ही बढ़िया स्पीकर है। वीडियो को लाइक शेयर करके आएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, तो आपको डिस्काउंट भी मिलने वाला है हमारे यहाँ पे। और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। थैंक यू।